अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। हर्बल एंड होम्यो टिप्स चैनल में खुश आमदीद। व्यूवर्स, आज का जो हमारा मौजू है वो है खांसी। खांसी आजकल हर छोटे बड़े को हो रही है। कुछ खुशक खांसी है, कुछ बलगमी खांसी है। तो व्यूवर्स, ये एलर्जी की वजह से है या जिस भी वजह से आपको होती है, बड़ी ही जो है ना, ये तकलीफ़दायक अमल होता है। इंसान खांसता रहता है। ख़ुसूसन ये खांसी का अटैक जो होता है व्यूअर्स, ये शाम को यानी कि सोने के वक्त तो बहुत ज़्यादा होता है और दिन में भी होता रहता है। तो इसके लिए व्यूअर्स, मैं आज एक एलोपैथिक की प्रोडक्ट लेके आया हूँ। ये खांसी का सिरप है, बहुत ही आला है, बहुत ही रिज़ल्टेड है, क्योंकि मैंने खुद यूज़ किया है और मैंने सोचा है कि अपने व्यूअर्स के साथ भी इसको शेयर किया जाए। तो व्यूअर्स, इससे पहले कि मैं वो सिरप आपके साथ शेयर करूं, आपसे गुजारिश है कि हर्बल एंड होम्यो टिप्स चैनल को सब्सक्राइब किया करें, इसकी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। व्यूअर, ये हर्बल प्रोडक्ट भी है और एलोपैथिक भी है, ठीक है। ये माशाल्लाह जो प्रोडक्ट अभी मैं आपको दिखाने लगा हूँ, ये मैं खुद भी यूज़ करता हूँ, हमारे घर में ये रहता है और बारहा का ये एक रिजल्टेड प्रोडक्ट है। तो व्यूअर्स, ये इसको मुलाहिज़ा फरमाएँ। ये देखें, कफ सिरप सिरप फॉर चिल्ड्रन एंड अडल्ट्स अगेंस्ट कफ। इसका जो फ्लेवर है वो मिंट फ्लेवर है। 120 ml की व्यूअर ये बोतल है। अब चलते हैं व्यूअर, इसकी जो है इसके ऊपर जो हदायत लिखी हैं उसकी तरफ चलते हैं। व्यूअर्स, ये देखें, ये इसके ऊपर हदायत लिखी गई हैं। ये बताया गया है कि किस किस एज के बंदे के लिए कितनी कितनी तादाद में ये सिरप आपने दिन में पीना है। खुराक जो इसने बताई है, ये 1 साल और 3 साल के लिए 5 मिलीलीटर यानी कि 1 चम्मच दिन में 3 मरतबा। 3 से 12 साल के लिए 10 मिलीलीटर यानी कि 2 चम्मच दिन में 2 से 3 मरतबा। आगे इसने लिखा है जी 12 साल से ज़ायद उम्र के लिए 15 मिलीलीटर 2 से 3 चम्मच दिन में 3 मरतबा, या अपने मुआलिज की हदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। फूड सप्लीमेंट न्यूट्रास्यूटिकल, ये सप्लीमेंट है। ये प्रोडक्ट किसी बीमारी के इलाज के लिए नहीं है। हदायत लिखी हैं व्यूवर्स, आपको नज़र आ रही हैं कमरे के दर्जा जो भी है ये। और व्यूवर, इसकी कीमत भी लिखी हुई है, ये नीचे 200 रुपये का है व्यूवर्स ये। लेकिन व्यूवर्स, ये कमाल की प्रोडक्ट है। मैंने इसको बेशुमार दफ़ा यूज़ किया है, अब भी मेरे घर में मौजूद है और मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ जब मुझे खांसी का कोई मसला बनता है। तो व्यूवर्स, ये आपने देख लिया है। ये देखें जी, मिंट फ्लेवर 120 ml। ये इंग्लिश में इसकी कंपोजिशन लिखी हुई है, इसमें क्या क्या चीज़ें हैं। ईच 5 ml कंटेन्स। तो देखते हैं जी, इसमें लेवी लेवी लीफ एक्सट्रैक्ट है, यूएसपी 35 mg। और लिको राइस एक्सट्रैक्ट WHO 21.7 mg। और दाइमी एक्सट्रैक्ट यूएसपी 21.7 mg। और ये आगे मज़ीद चीज़ें इसकी लिखी हुई हैं व्यूअर्स, ये मैं बड़े करीब से आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको पढ़ने में भी आसानी हो और इसकी कंपोजिशन जानने में भी आसानी हो। तो व्यूअर्स, ये है जी कफ टू सिरप मिंट फ्लेवर में, बहुत प्यारा सिरप है। ये हमने इसको इधर से भी देख लिया है और ये ऊपर से भी बिल्कुल ऐसा ही है। तो व्यूअर, अब इसको खोल के देखते हैं कि अंदर इसकी जो है डिबिया, जो शीशी है इसके अंदर वो कैसी है। ये देखें जी व्यूअर, ये इसके अंदर इस तरह की बोतल आपको देखने में मिलेगी। ये देखें जी, ये देखें व्यूअर, इस तरह की बोतल आपको देखने को मिलेगी। इधर भी इसने हदायत लिखी हुई हैं, ठीक है। ये कीमत इसके अंदर भी लिखी हुई है। और ये नायलन की बोतल है, बड़ी अच्छी अच्छी किस्म की ये प्रोडक्ट है। गिर भी जाए तो टूटेगी नहीं। ये अंदर भी इसने कंपोजिशन लिखी है, ये देखें जी। ये आपको नज़र आ रही है व्यूअर, ये इसकी डिटेल है। ये
सारी जो मैंने आपको बता दिया है। तो वीवर्स ये मैंने जो है एलोपैथिक मेडिसिन जो है वो मैंने खुद भी यूज़ की है, मैं इसके बारे में कॉन्फिडेंट हूँ। तो अगर किसी छोटे बड़े को खांसी की शिकायत होती है रात रात को और वो बेचैन होता है, तो वीवर्स इसके 1 से 2 चमचे काफ़ी हैं। इंशाल्लाह जैसे भी आप मेरे ख्याल 2 या 3 दिन इस्तेमाल करेंगे तो खांसी आपकी बिल्कुल गायब हो जाएगी, गले का जो मामलात हैं वो भी क्लियर हो जाएंगे। तो वीवर्स आज के लिए ये इतनी ही थी वीडियो। उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। तो वीवर आपसे गुजारिश है कि हर्बल एंड होम्यो टिप्स चैनल को सब्सक्राइब करें, इसकी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में, अजीज़ों रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।